वीके न्यूज, राष्ट्र के नाम। सीमा जी प्रणाम। प्रणाम सर। तो सीमा जी आप किस काम को देख रही हो? सर मैं बूथ अध्यक्ष हूँ। अच्छा, बूथ अध्यक्ष हैं। जी। अच्छा सीमा जी, आजकल कोरोना संक्रमण बढ़ रहा है, जी तो इधर क्या मिलना जुलना अपने क्षेत्र के लोगों से हो पा रहा है? जी सर, 2 गज की दूरी, मास्क है जरूरी, इस फार्मूला को अपनाते हुए हम सभी बने कोरोना के दौरान अपने बूथ के लोगों से बात करती रहती हैं। किसी की खांसी की आवाज आ रही है? कोई घर में बीमार है? नहीं सर, ऐसा नहीं है। अच्छा सीमा जी, आप जैसन बहनियन का ताकत हमार असली शक्ति हुए। आप खुश तो परिवार खुश, परिवार खुश तो समाज और देश भी खुश होता है। मातृशक्ति प्रसन्न है ना? जी सर, बहुत प्रसन्न है आपसे। जी प्रधानमंत्री जी, हम सब बहुत खुश हैं और आप तो मातृशक्ति का इतना सम्मान करते हैं। अपने मातृशक्ति के विकास के लिए, बहन बेटियों की सुरक्षा के लिए, स्वास्थ्य के लिए, उनको आत्मनिर्भर बनाने के लिए अनेक योजनाओं का उपहार दिया है। सर मेरे गांव में भी महिलाएं से बात होती रहती हैं, मेरी कई रिश्तेदार भी उधर रहती हैं। गांव में महिलाओं के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना ने तो कमाल ही कर दिया है सर। पहले तो महिलाओं के नाम पर बैंक में खाता नहीं होता था, आज तो घर की रजिस्ट्री भी उनके नाम पर हो रही है। उन्हें पहले मालकिन ऐसे ही कहकर बुलाया जाता था, लेकिन आज तो घर की मालकिन भी बन गई हैं। जो आवास दिया गया है उसमें भी महिलाओं की सुविधा का ध्यान रखा गया है। उज्ज्वला का कनेक्शन है, नल से जल आता है, बिजली है। सर अब महिलाओं को न तो रसोई के धुएं से जूझना पड़ता है, न ही पानी के लिए लाइन लगानी पड़ती है। हमारे यहाँ जल जीवन मिशन का भी बहुत लाभ महिलाओं को मिल रहा है। सर सभी महिलाएं बहुत खुश हैं। ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24/7 डिजिटल न्यूज चैनल वीके न्यूज, राष्ट्र के नाम।